नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त उमा शंकर त्रिपाठी। बड़ा न्यूज लेकर के आ रहा है। होली के बाद रेलवे ने महिलाओं और लड़कियों को बड़ा तोहफा दिया है। ट्रेन में अकेले सफर करने वाली महिलाओं की अगर बात करें और लड़कियों की बात करें तो अब यात्रा के दौरान ट्रेन में खुद को असुरक्षित महसूस नहीं करेंगी, क्योंकि अब रेलवे ने हर स्टेशन, हर ट्रेन की अगर बात करें तो ट्रेन के अंदर स्पेशल कंपार्टमेंट बनाने की व्यवस्था और ई व्यवस्था का आदेश जारी किया रहा है। और रेलवे ने इस कदम पर साफ हो गया कि रेलवे महिलाओं की सुरक्षा के लिए सजग है। उत्तर मध्य रेलवे के झांसी मंडल के जनसंपर्क अधिकारी मनोज कुमार ने बताया कि पर्यटक स्टेशन में जो ट्रेन में है उसमें स्पेशल कंपार्टमेंट बनाए जाने का व्यवस्था की गया और ट्रेन में हर स्लीपर कोच में अकेली महिला, गर्भवती महिला और महिलाओं के ग्रुप को मिलाकर 6 महिलाएं एक स्पेशल कंपार्टमेंट जो बनाया जाएगा, वहां महिलाएं आराम से बिना किसी दिक्कत के सफर कर पाएंगी। और इसके साथ साथ आपको और बता दें, महिलाओं की सुरक्षा को लेकर रेल मंत्री पीयूष गोयल ने ई पलायन बनाए कि जिस पलायन की बात करें तो रेलवे बोर्ड ने सभी जोन को आदेश कर दिया कि इस तरह की अब हर ट्रेन में स्पेशल कंपार्टमेंट बनाए जाने का व्यवस्था किया जाए। आरक्षण के जो मुताबिक जो चार्टिंग की व्यवस्था का आदेश रेलवे अधिकारियों को मिल गया। और महिलाओं की अगर बात करें तो ट्रेन में अब महिलाएं स्पेशल कंपार्टमेंट का जो सिस्टम है उस आरक्षण के जरिए बनवाया जाएगा। और ट्रेन जो गति के दौरान पड़ने वाले स्टेशन से बुक हुआ टिकट डाटा के मुताबिक अकेली सफर करने वाली महिलाओं का जो कंपार्टमेंट बनाया जाएगा और स्पेशल कंपार्टमेंट में किसी भी मेल पैसेंजर को जगह नहीं दिया जाए। और वेटिंग लिस्ट में मेल पैसेंजर को जगह पर प्रेग्नेंट लड़की को जो कंफर्म बर्थ मिलेगी। और इसके साथ साथ रेलवे ने सभी जोनल रेलवे सूचना जारी किया कि रिजर्वेशन चार्ट सिस्टम में बदलाव का निर्देश दिया रहे। और रेलवे की वर्तमान व्यवस्था के मुताबिक 45 साल की महिलाओं के लिए लोअर बर्थ का कोटा निर्धारित किया रहे, लेकिन ये कोच में कहीं भी आवंटन कर दिया जाता है। इससे अकेले सफर करने वाली महिलाओं को काफी दिक्कत होता था। तो भाई अब बड़ा फायदा रहेगा ट्रेन में अकेले सफर करने वाली महिलाओं को। रेलवे का बड़ा तोहफा। तो जी न्यूज का वेबसाइट के ऊपर ये खबर प्रकाशित हुआ रहे। और 5 जो मार्च का ये न्यूज है, 9:50 मॉर्निंग का ये न्यूज डाल रखा। तो लेटेस्ट न्यूज है, तो इसके ऊपर जरा ध्यान दीजिए। महिलाओं को मोदी सरकार का बड़ा तोहफा। तो देखते रहें, सुनते रहें आज न्यूज वाला। उमा शंकर त्रिपाठी, पटना वाला।